हेलो दोस्तों, तो आप देख सकते हो भाई मेरे पास ना एक होम थिएटर आया है जो कि भाई गाने वाली मशीन है। और इसकी दिक्कत बता दूं आपको, इसमें क्या दिक्कत है। जो कि भाई आपके पास भी होगा, कभी ना कभी तो होगा और ला भी सकते हो। तो इसमें एक दिक्कत आती है कि इसकी आवाज़ डाउन हो जाती है। आप क्या करो, दुकान के पास लेके जाओगे तो दुकान वाला आपसे बोल देगा कि इसकी आईसी खराब है। मैं आपकी इसकी रियलिटी बताऊंगा। इसकी आईसी हर बार ही जरूरी नहीं है कि आईसी ही खराब हो, कमी क्या हो सकती है वो देखो भाई। ठीक है, आप पैसे, दुकानदार आपसे पैसे लेगा तो आईसी के पैसे ले लेगा, 300-400 रुपये ले ही लेगा आईसी डालने के। मैं आपको बताऊँ इसमें कमी क्या होती है। आपको सबसे पहले चला के दिखा दूँ इसको, तो आप देख पाओगे। ये मेरे पास स्पीकर है, तो इसका कनेक्शन यहाँ कर देंगे। इसकी बैक साइड आप देख सकते हो। तो भाई मैंने इसको यहाँ लगा दिया है। अभी इसको मैं चालू करूँगा और आप देखना गाइस। तो उसको मैं अभी चालू करता हूँ। यहाँ पर थोड़ा सा इसका वायर कम है तो उसका वायर की व्यवस्था करता हूँ। चालू। तो भाई साहब देख पाओगे, तो मैंने इसका वायर लगा दिया है। अभी इसको चला के दिखाता हूँ मैं आपके सामने। तो आप देख सकते हो इसमें लाइट आ चुकी है। ठीक है, तो ये बोला भी नहीं है प्रॉपर, मतलब स्पीकर तो बोल रहा है लेकिन थोड़ी आवाज़। इसको मैं कनेक्ट करके दिखाता हूँ आपको, तब आप देखना। ठीक है, चालू। तो वैसे इसको मैंने कनेक्ट कर लिया है। अभी आप देख पाओगे, तो यहाँ से मैंने इसको कनेक्ट कर लिया। अभी इसमें क्या करते हैं, हम कुछ चला के देखते हैं, तब आप इसकी आवाज़ देखना किस प्रकार आवाज़ आती है वो देखो ना। तो भाई ये मैं लगा दिया। ठीक है, अभी आप देखो इसके अंदर थोड़ी सी आवाज़ भी नहीं आ रही है। आप पास लाओ कैमरा तो आप देखो थोड़ी आवाज़ आ रही है इसके अंदर, सिर की ओनली। और मैं क्या करता हूँ, इसको आपको ये भी दिखा देता हूँ। आप सोचो कि एक कनेक्शन पीछे से हल्का हुआ, बट ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ से भी इसके कनेक्शन ना प्रॉपर लगा हुआ है। ठीक है, और तुमको क्या लगेगा कि इसकी आईसी खराब हो गई, और दुकान वाला भी ये बोलेगा आईसी खराब हो गई। आप क्या करो, 400-500 रुपये दे ही देते हो उसके लिए, लेकिन आपको नहीं करना। रियल कमी क्या है मैं अभी आपको दिखाऊंगा इसके सामने खोलने। ठीक है, तो यहाँ से हम इसको बाहर को निकाल देंगे, इसको रखें साइड में। तो इसके भी बाहर को निकाल देंगे और इसको मैं खोल के दिखाता हूँ इसके अंदर क्या कमी हो सकती है। तो इसको आपको एक चीज़ भी बताऊंगा, अगर आपकी लाइट से चलने वाली है तो इसको आप बैटरी से भी चला सकते हो बहुत आसानी से। कोई जुगाड़ नहीं करना, बस 2 तारों का खेल है, वो आपको लगा देना। बैटरी से भी चलने लगेगी आपकी ये मशीन। ठीक है, तो उसको मैंने यहाँ से खोल दिया है। तो इसके लिए हमको पेचकस की करने वाली है। तो इसके लिए पेचकस लाएंगे, तो भी आप देख पाओगे। तो मैंने एक टेस्ट ले लिया यहाँ से, तो उसको रखेंगे साइड में। अभी आप देख पाओगे, तो भाई इसको आसानी से हम ये मान लो कि भाई कोई खर्चा नहीं आने वाला, आप इसको घर पर भी बना सकते हो। ठीक है, तो ये मैंने यहाँ से खोल दिया है। आप भी इसी प्रकार खोल सकते हो, जैसे मैं खोल रहा हूँ वैसे ही आप खोल सकते हो आसानी से। ठीक है, तो भाई कितना ईजी है इसे खोलना, आप भी आसानी से खोल सकते हो। तो मैंने खोला है वैसे ही आप देख सकते हो, इसको मैंने खोल दिया है। अभी आप इसके अंदर एक चीज़ देखो, सबसे पहले आपको क्या देखना है कि कोई भी वॉल्यूम का तार कोई कटा हुआ तो नहीं है। ठीक है, वो आपको दिखाता हूँ मैं, आपको यहाँ देखना। तो भाई इसके अंदर आप देख सकते हो कोई भी इसका वॉल्यूम का तार नहीं है खराब, तो ये भी नहीं है। यहाँ से आप देखोगे तो एक बार है जो कि टूटा हुआ है, बट ये साउंड वाला नहीं है, ये म्यूजिक को मतलब सेट करने के लिए, इससे कोई इफेक्ट नहीं बनने वाला। तो यहाँ से भी आप देख पाओगे। अभी रियल काम देखते हैं इस मतलब ये आवाज़ क्यों नहीं निकाल रहा है, तो मैं आपको दिखा दूँ भाई। तो इसको वायर को दोबारा हम लगा लेंगे। इसको यहाँ लगा देंगे, आईसी को भी सेट करेंगे। अभी आप देखना कि चलेगा नहीं चलेगा। ठीक है, तो भाई इस वायर को यहाँ लगा दूँगा। तो भाई ये हमारा चल चुका है। अभी इसको कनेक्ट करते हैं। तो इसमें थोड़ा हम खाना लगाते हैं, और जो भी ओल्ड सॉन्ग लगाएंगे, जो भी इसमें कॉपीराइट भी नहीं आएगा। तो वैसे मैंने इसको लगा दिया है। अभी ये गाना चल रहा है हमारा। ठीक है, अभी साउंड को देखते हैं, तो इसमें कोई भी आवाज़ नहीं आ रही हमारी। तो इसको थोड़ा घुमाएंगे, इसको यहाँ आप देखो ये चटनी वाले हैं, इस पर लगाई देंगे इसको, तो ये भी नहीं चल रहा है। और आईसी को भी देखेंगे यहाँ से, ये भी नहीं चल रहा है। थोड़ा यहाँ देखेंगे, जो कि हमारी वॉल्यूम को सेट करने के लिए ये बटन दी है इसमें, तो इसको देखेंगे। ठीक है, यहाँ पर
तो गाइस आप देख सकते हो भाई, तार तो कोई टूटा हुआ नहीं है इसमें, लेकिन फिर भी आवाज़ आने लगी। अब मेन प्रॉब्लम क्या है वो देखो। तो गाइस ये इसमें कमी है, जो कि इस बटन की कमी है। आपने देखा कि इसमें कोई ऐसी नहीं खराबी। आप क्या करते हो कि जाते हो भाई दुकानदार से बोलते हो कि मेरी आवाज़ नहीं आ रही, तो सीधी सी बात है, वो तो आपसे बोल ही देगा इसकी आईसी खराब है, साउंड आईसी। लेकिन ऐसा हर बार ही नहीं होता, आईसी भी खराब होती है, लेकिन आईसी में कभी भी आवाज़ नहीं आती है। इसमें थोड़ी आवाज़ आ रही थी, वो हल्की हल्की आ रही थी, देख पाओगे। आपको क्या करना है, ये इस कंडीशन में क्या करना है, मैं आपको पहले वायर को निकाल देता हूँ यहाँ से। तो मैंने वायर निकाल दिया, एक वायर को यहाँ से हम हटा देंगे। तो भाई इसको ना हटाने के बाद हम इसको यहाँ लगा देंगे, जो अभी इनको जंपर करना है। इस वाले वायर को भाई यही लगा देंगे, ठीक है। आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी कुछ ही सेकंडों में। तो वैसे हमारा थोड़ा लाइट नहीं आ रही, तो इसलिए थोड़ा मतलब लाइट तो आ रही है, डाउन आ रही है, ठीक है। तो वैसे हमारे ये सेट हो चुका है। अभी इसको चला के देखते हैं कि प्रॉपर वही आवाज़ निकालेगा नहीं निकालेगा। तो भाई प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि भाई गर्मी बहुत बढ़ रही है, मैं भी अपने लिए बहुत मेहनत कर रहा हूँ। आप देख सकते हो गाइस, इसके अंदर आवाज़ बहुत अच्छी आने लगी है। तो इसको दोबारा हम चलाते हैं। तो हमारा लगता है स्पीकर हट गया थोड़ा बाहर से, तो यहाँ से स्पीकर हट गया हमारा। तो भाई कभी आप देख पाओगे, तो ये ना हमारा बाल यहाँ से कटा भी हुआ है, इसकी वजह से भी दिक्कत दे सकता है। तो कोई इसको एक बार अभी आप देख पाओगे बहुत अच्छे बाल काट रहा है। तो यहाँ से भी देखो ये हटा ना, इसी वजह से तो वैसा आप देख पाओगे ये हमारा बहुत अच्छे चलने लगा। इसको थोड़ा आगे तो गाइस आप इस प्रकार बना सकते हो। आशा करता हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छी लगेगी और आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लोगे। आप कर लेना भाई, आपका छोटा भाई है, बहुत मेहनत कर रहा है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर देना और सभी दोस्तों को शेयर कर देना जो इस प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं। तो प्लीज़ इतना ही कहूँगा कि नेक्स्ट वीडियो को वेट करना और मिलते हैं किसी में। थैंक यू।